Biryani is not just food, it's a state of happiness. It's an emotion. My first love is biryani, and my second love is another plate of biryani. When life needs flavors, add biryani. You are a biryani, my dear friend. Don't let anyone treat you like dal chawal. मैं बिरयानी को भूल जाऊं, ये हो नहीं सकता, और बिरयानी मुझे भूल जाए, ये मैं होने नहीं दूंगी। तुझे चांद तारे तो नहीं दिला पाऊंगी, पर तू आ तो मेरे घर, तुझे दुनिया की सबसे अच्छी बिरयानी जरूर खिलाऊंगी। वो हैदराबादी बिरयानी, मैं लखनऊई मुर्गा, एक की कमी पूरी करे दूजा। Don't be an elaichi in someone else's biryani. उसने कहा मेरे लिए बिरयानी छोड़ सकती हो? मैंने कहा छोड़ दिया। अब मैं बिरयानी के साथ बहुत खुश हूँ।